करोड़ों में एक बार नेचर में ऐसा नजारा देखने को मिलता है। मजाक से हटके आप बहुत नसीब वाले हो जो ये वीडियो आप तक पहुंची है। सबसे पहले इस फुटेज में बिल्कुल परफेक्ट एंगल दिखाया गया है। इस साइड प्रॉपर दिन है और इस साइड प्रॉपर रात हो चुकी है और इस फुटेज में बिल्कुल स्ट्रेट लाइन में बादल लगे हुए हैं और दूसरी ही तरफ पूरा आसमान खाली। चाइना में एक अजीब से फेनोमिनम की वजह से आसमान में 7 सूरज दिखे थे, थाला फॉर अ रीजन। और लास्ट वाला नजारा आपके आंखों का दिल खुश कर देगा। पर उसे देखने से पहले अगर आप चांद पर नहीं रहते तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो। लाइक और सब्सक्राइब वही करेगा जो धरती पर रहता है, चांद पर नहीं। एनीवेज, कुदरत का एक बहुत अजीम करिश्मा जो ठंडे एरिया में देखने को मिलता है। क्या खूबसूरत नजारा है, सुभान अल्लाह।